नमस्कार दोस्तों, आप सब लोगों का मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी के लिए। जिन लोगों की खांसी किसी भी प्रकार से ठीक नहीं हो पा रही है, उसके लिए पॉइंट है एक्यूप्रेशर में SP5। इस पॉइंट की लोकेशन दोनों हाथ के मिडल फिंगर के फर्स्ट जॉइंट में और सेंटर में, जहां पे मैंने ब्लैक डॉट लगा रखा है, वहां पे हम मैग्नेट यूज करेंगे, ब्योल मैग्नेट। इस पॉइंट को हमें सीडेट करना है। तो मैग्नेट का ब्योल मैग्नेट एक साइड से व्हाइट और दूसरी साइड से येलो होती है। येलो पार्ट उसका ऊपर की साइड में रहेगा, तो एनर्जी सीडेट हो जाएगी, वहां पे ऊर्जा कम हो जाएगी। इस पॉइंट को दोनों ही हाथों में लगाना है। आप रात को लगाइए और सुबह इनको उतार दीजिए। आप इसको यूज कर सकते हैं जब तक आपकी खांसी पूरी तरह ठीक नहीं हो जाती। तो दोस्तों, आप इन पॉइंट्स को यूज करें और कमेंट्स भी करें। इससे आपको कितना फायदा होता है ये कमेंट्स में आप जरूर बताइए। और जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि नई नई नॉलेज आप लोगों तक पहुंचती रहे। और शेयर भी करें, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठाएं। ठीक है दोस्तों, नमस्कार। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे नए पॉइंट्स के साथ।